इसको मैं लैपटॉप के अंदर डाल देता हूँ। इसको डाल दिया। ऑन करने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाता हूँ ताकि मैं लाइट की वीडियो लेकर आता रहता हूँ। इस बार भी नया लेकर आया हूँ। तो आज के प्रैक्टिकल में ये है। तो आज की वीडियो ये स्विच से होने वाली है। हमारे पास ये स्विच जो है कुछ इस तरीके का, ये देखिए नॉर्मल स्विच है। इसके अंदर सीरीज कनेक्शन होते हैं, और हम ज़रा इसको अपने लैपटॉप के अंदर देखते हैं। तो इसको मैं लैपटॉप के अंदर डाल देता हूँ। इसको डाल दिया मैंने। अब मैं ज़रा इसके कनेक्शन कर देता हूँ बहुत जल्दी के साथ में। अब मैंने कनेक्शन कंप्लीट तो कर दिए, लेकिन अब उसको चलाना बाकी है। तो अब इसे चला के भी देखते हैं। ऑन करने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाता हूँ। अब मैंने उसको ऑन तो कर दिया है, लेकिन अब इसको ऑफ भी कर देता हूँ, नहीं तो लाइट का खर्चा बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो अभी तक मेरे साथ बने हुए हैं तो हमारी पुरानी वीडियो को भी जाकर देख सकते हैं, और इस वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना।